ربي شرحلي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اچھا کلاس، آج جو ہمارا ٹاپک ہے دیٹ از ایڈم دین ایو، اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ایڈم اور ایو کا جو کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ ہے وہ کیا تھا. سب سے پہلے اس کے لیے ہم ایڈم کا کیریکٹر پڑھتے ہیں. آپ کے پاسٹ پیپرس میں نا پنجاب یونیورسٹی کے سلیبس میں لاسٹ کوشچن آتا ہے رائٹ نوٹ آن دا فالوئنگ، بیٹا وہ والا کوشچن مسٹ کرنا ہے. اس میں سے اکثر ایک کریٹیکل اپریسیشن آئی ہوتی ہے اور کوئی ایک کیریکٹر ہوتا ہے جس کے اوپر، جس میں جو پیراڈائز لاسٹ میں سے آیا ہوتا ہے، موسٹلی وہ ایو کا کیریکٹر ہوتا ہے. آپ نے وہ والا کوشچن لازمی کرنا ہے. دیکھیں، ایک ہوتا ہے 25 مارکس کا ہول کوشچن آتا ہے جو سبجیکٹو ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے رائٹ نوٹ آن دا آن اینی ٹو آف دا فالوئنگ، وہ مسٹ کرنا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ جو اینی ٹو آف دا فالوئنگ ہے نا، وہ بنتے ساڑھے سات نمبر کے، سیون اینڈ اے ہاف دو کوشچن بنتے ہیں. سوری 12.5 مارکس پلس 12.5 مارکس، ٹھیک ہے. اب کیا ہوتا ہے، جب ایگزامینر چیک کرتا ہے نا 25 نمبر کا سوال، تو اس میں سے وہ ہارڈلی آپ کو دیتا ہے 12 سے لے کے 16 نمبر، ٹھیک ہے. جو بہت اچھا لکھے گا اس کے 16 نمبر آئیں گے. لیکن جب وہ رائٹ نوٹ آن دا فالوئنگ چیک کرتا ہے نا، تو 12.5 میں سے وہ آپ کے کتنے نمبر کاٹ لے گا. اگر دونوں میں 8-8 بھی آ گئے تو آپ کے 16 نمبر بن جاتے ہیں، اگر 8.5 بھی آ گئے تو 17 نمبر بن جاتے ہیں. تو وہ مارکس گیننگ کوشچن ہوتا ہے، تو وہ والا مسٹ سالو کرنا. اس میں یہ والا آتا ہے کہ رائٹ نوٹ آن دا فالوئنگ، اس میں اکثر ایڈم کا کیریکٹر آ جاتا ہے اور ایو کا کیریکٹر آ جاتا ہے. تو ان دونوں میں سے ایک مسٹ آتا ہے، اسپیشلی ایو کا کیریکٹر ضرور آتا ہے. کبھی کبھی سیٹرن کا کیریکٹر آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. ان تینوں کیریکٹرس میں سے ایک کیریکٹر آتا ہے، یا ایڈم اور ایو کی کسی پیراڈائز لاسٹ میں سے کسی ایک تھیم کے اوپر کوشچن آتا ہے، تو وہ آپ نے پھر دیکھ لینا. اب ہم چلتے ہیں جناب ایڈم کے کیریکٹر کی طرف. دیٹ از آور فورتھ کیریکٹر آف دا بک. بیفور دا فال، ایڈم از ایز نیئرلی پرفیکٹ اے ہیومن بینگ ایز کین بی امیجنڈ. ہی از فزیکلی اٹریکٹیو، مینٹلی اڈیپٹ اینڈ اسپرچولی پروفاؤنڈ. ہی اسٹینڈز آؤٹ ان ایڈن ایز دا ایپیکس آف دا ہائرارشیل پیرامڈ. اونلی ایو کین کمپیئر ٹو ہیم اینڈ شی اونلی ان فزیکل بیوٹی. ٹھیک ہے، ایو جو ہے صرف اس کو اس سے کمپیئر کیا تھا، اور وہی جو ہے فزیکل بیوٹی میں اس سے جو ہے وہ کمپیئر کی جا سکتی تھی. دا کنورسیشن بٹوین ایڈم اینڈ ایو بیفور بک 10 آر ماڈلز آف سیویلائزڈ ڈسکورس. دیز کنورسیشنز آر ڈیفیکلٹ ٹو امیجن ایز ریئل، بٹ دے ریفلیکٹ دا نیچر آف دا ٹرو ہیومن. دو ہیومن کی نیچر کو ایکچولی وہ ریفلیکٹ کر رہا تھا. ایڈمز اینڈ ہیومینٹیز ویلیوز آر ریفلیکٹڈ ان ایٹیٹیوڈ. ایڈم اور ہیومینٹی کی جو ویلیو ہے وہ اس کے ایٹیٹیوڈ سے ریفلیکٹ ہوتی ہے، وچ از ریویلڈ تھرو ہز اسپیچ ٹو ایو، جو کہ ریویل ہوئی اس کی اسپیچ جو کہ بک 9 میں اس نے ایو کے ساتھ کی. وہاں پہ وہ اسپیچ جو ہے وہ اس کی جو ہیومینٹیز ویلیوز ہیں یا ایڈم کی جو ریفلیکشن ہے یا اس کا ایٹیٹیوڈ ہے وہ ایو کی طرف اس کی اسپیچ کے ذریعے ہمیں پتہ چلا. ٹو رافیل اینڈ ٹو گاڈ، ان ایچ انسٹانس وین ایڈم اسپیکس ہی شوز دا پراپر ریلیشن شپ ٹو دا بینگ ود ہوم ہی کنورسز، وائل ہی از سپیریئر ٹو ایو اینڈ انفیریئر ٹو رافیل اینڈ گاڈ. دیر از اسٹل نو ہنٹ آف ہاٹینس ان ہز ڈسکشن ود ایو اور دا سبسروینس ان ہز ٹاکس ود اینجل اینڈ گاڈ. بے شک وہ سپیریئر تھا، کس سے؟ ایو سے تھا، ٹھیک ہے. مرد کو ایک درجہ اوپر دیا گیا ہے عورت سے. اینڈ انفیریئر ٹو رافیل اینڈ گاڈ، ٹھیک ہے. اور رافیل اور گاڈ یعنی کہ فرشتے اور اللہ تعالیٰ سے، خدا سے وہ انفیریئر تھا تھے. دیر از اسٹل نو ہنٹ آف ہاٹینس ان دس ڈسکشن ود ایو اور آف سروینس ان ہز ٹاکس ود دا اینجل اینڈ گاڈ. پھر بھی وہاں پہ کوئی ہاٹینس نہیں دیکھی گئی کہ اس کی ایو کے ساتھ کوئی اس طرح کی ڈسکشن ہوئی. Always Adam shows the proper respect and relation in graceful speech and manner. Adam jo hai unhone hamesha show kiya proper respect ko aur relation in graceful speech aur manner. With Adam sees Raphael approach to earth. Adam ke sath jo hame kya cheez nazar aayi, Adam sees. When Adam sees Raphael's approach to earth, he tells Eve go with speed. And what this stores contain bring forth and pour abundance fit to honor and receive our heavenly stranger. یعنی کہ بہت زیادہ مہمان نواز تھے، تو
तो उन्होंने कहा जो भी कुछ है वो ले आओ, गो विद स्पीड एंड व्हाट दे स्टोर कंटेंट ब्रिंग फोर्थ एंड फोर्थ, जो भी है जल्दी से ले आओ, और अबेंडेंस फिट टू ऑनर एंड रिसीव, और उनको ऑनर दो, यानी कि मेहमान आया हमारे घर में, आवर हेवनली स्ट्रेंजर. ईव रिप्लाइज एडम अर्थ हेलोड माउंट ऑफ गॉड इंस्पायर्ड स्मॉल स्टोर विल सर्व बियर स्टोर ऑल सीजन ड्राई फॉर अस हैंग्स ऑन द स्टॉक. These words, which may seem overly formal, nonetheless reveal the relationship of Adam and Eve. यहाँ से हमें पता चला एडम और ईव का आपस में रिलेशनशिप क्या है. एडम इज इन चार्ज बट हिज रिक्वेस्ट फॉर ईव टू प्रिपेयर अ मील इज नॉट सबमिसिव कमांड. ठीक है, कोई सबमिसिव कमांड नहीं थी, बड़े तरीके से उन्होंने अपनी बीवी को विद ऑनर एंड रिस्पेक्ट एक काम कहा था. Likewise, her response shows that she knows more about food situation in Eden than Adam. ठीक है, उनको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि food की situation क्या है. This brief dialogue is a discussion between near equals who understand their responsibility to each other and to the world. उनकी responsibility यहाँ से show हो रही है कि एक दूसरे के साथ रह के उनका कितना खूबसूरत ताल्लुक है, वो एक दूसरे को के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एक दूसरे के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी को फील करते हैं एंड टू द वर्ल्ड. अच्छे इंसान की बेटा ये खासियत होती है कि वो अपने घर में रह के एक दूसरे के साथ जो है अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फील करते हैं, अच्छा रिलेशन कायम करते हैं. और फिर आपका लाइक आप देखें ना, पहला रिश्ता जो दुनिया में बना वो मियाँ और बीवी का था, एडम और ईव का. और यहाँ से हमें सिखाया जा रहा है कि एक घर की बुनियाद जो है वो मियाँ और बीवी से स्टार्ट होती है. और फिर वो जो रिलेशन होता है दैट इज नॉट ओनली कि औरत घर में रह के बच्चों की परवरिश करती है, मर्द कमाता है, वो जो बच्चे परवान चढ़ते हैं वो जो है फाइनली उन्होंने दुनिया में ही जाके कुछ ना कुछ करना होता है, दुनिया में जाके वो इस मुआशरे का, इस सोसाइटी का हिस्सा बनते हैं. तो इस सोसाइटी हम समझते हैं शायद बच्चे खुद ही पल जाएंगे, ऐसा नहीं होता. हम जो है वो आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ईच अदर एंड वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस सोसाइटी, वी आर द पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी. ठीक है, हम जो करते हैं हमारे इर्द गिर्द के लोगों पे उसके असरात होते हैं. अगर हम अच्छा करते हैं तो अच्छे असरात होते हैं, और अगर हम बुरा करते हैं तो बुरे असरात होते हैं. एडम्स कन्वर्सेशन विद राफेल इज सिमिलर एंड मार्क बाय द सेम टोन. यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि हजरत आदम जो है वो बहुत आजी और इंकसारी वाले इंसान थे, बहुत मेहमान नवाज थे, बहुत आराम से बात करते थे, बहुत अच्छा रिलेशनशिप था उनका अपनी बीवी के साथ. एडम बिकम्स राफेल ग्रेशियसली बट इन अ मैनर दैट एक्नॉलेज द सुपीरियर स्टैंडिंग ऑफ द एंजल. फर्दर एडम यूजेस हिज टाइम विद एंजल टू लर्न अबाउट हेवन, अबाउट एंजल, अबाउट द वॉर इन हेवन, अबाउट क्रिएशन एंड अबाउट एस्ट्रोनॉमी. ठीक है, अब क्या हुआ कि एंजल के साथ उन्होंने क्या लर्न किया, अबाउट हेवन, जन्नत के बारे में, एंजल्स के बारे में, वॉर इन हेवन, हेवन में जो वॉर हुई वो भी उनको किसने बताया, एंजल ने, राफेल ने बताया. अबाउट क्रिएशन और किस तरह से ये पूरी दुनिया कायनात बनी, एंड अबाउट एस्ट्रोनॉमी और ये जो आसमान की जो एस्ट्रोनॉमी आसमानी इल्म जितना भी है, इसको क्या कहते हैं, खल्कियात कहते हैं आई थिंक, या आसमानी जो नजूम में फल्कियात जो होता है. एडम्स क्यूरियोसिटी एंड इंटेलेक्ट आर रिवील्ड. यहाँ से पता चला कि इंसान के अंदर, एडम के अंदर एक क्यूरियोसिटी है, एक इंटेलेक्ट है जो कि रिवील हुआ. ठीक है, हमारे अंदर है क्यूरियोसिटी. ठीक है, तो ये क्यूरियोसिटी, इल्म सीखने का जज्बा, मुझे ये भी पता होना चाहिए. देखिए बेटा, हर चीज़ अच्छी होती है लेकिन एक लिमिट के अंदर रह के. क्यूरियोसिटी अच्छी है लेकिन एक लिमिट के अंदर रह के. लाइकवाइज एडम इन्फॉर्म्स राफेल अबाउट एडम्स एंड ईव्स क्रिएशन. तो एडम्स जो है उसको जो है इन्फॉर्म किया गया राफेल ने, कि उसको बताया गया कि एडम और ईव की क्रिएशन कैसे हुई एंड अबाउट द रिलेशनशिप. मैन एंड एंजल हैव इंफॉर्मेशन फॉर ईच अदर. ठीक है, मैन और एंजल के पास एक दूसरे की सारी इंफॉर्मेशन आ गई, एंड दे प्रेजेंट दिस इंफॉर्मेशन विद इन द फॉर्मलाइज्ड स्ट्रक्चर दैट एस्टैब्लिश देयर रिलेशनशिप. इंसान और फरिश्ते के दरमियान भी एक रिश्ता कायम होता है. ठीक है, आफ्टर एडम्स फॉल हिज कन्वर्सेशन विद ईव बिकम परलेस. जब हजरत आदम का फॉल हुआ तो उनकी जो कन्वर्सेशन थी ईव के साथ वो परलेस हो गई. ठीक है, ही ब्लेम्स हर,
एंड शी हिम, दोनों ने एक दूसरे को ब्लेम किया। अब यहाँ पे एक और इंसान की फितरत जो है वो शो हो रही है कि जब इंसान से नुकसान हो जाता है तो वो एक दूसरे को ब्लेम करता है, वो अपनी गलती नहीं मानता। ठीक है, इट टेक्स अ मीनफुल बार्ड स्पीच बाय ईव टू रिकिंडल एडम्स लव फॉर हिज वाइफ एंड टू री एस्टैब्लिश देयर प्रॉपर रिलेशनशिप। लाइकवाइज व्हेन माइकल कम्स टू ईडन द रिलेशनशिप बिटवीन मैन एंड एंजल हैज चेंज्ड। जब माइकल जो है वो ईडन जन्नत में आया तो मैन और एंजल के दरमियान जो रिलेशनशिप था वो चेंज हो गया। माइकल इज स्टर्न बट कंपैशनेट। ही प्रेजेंट्स द विजन ऑफ फ्यूचर टू एडम बट देयर इज लाइफ बट देयर इज लेटर सॉरी। तो उसने जो है विजन ऑफ द फ्यूचर एडम को बताया लेकिन वो बहुत थोड़ा सा था। इफ एनी गिव एंड टेक बिटवीन द टू एडम एंड राफेल हैव अ सोशल मीटिंग इन विच हायरार्की इज अंडरस्टूड। Michael and Adam have a hierarchical meeting in which Michael talks and Adam listens. दोनों की एक hierarchical meeting हुई जिसमें Michael ने बात की और Adam ने सारी उसकी बात सुनी। If Adam has flaw before the fall, it is in his submission to his wife. अगर Adam के अंदर fall से पहले एक flaw था, यानी कि उनकी अपनी शख्सियत में कोई flaw था, देखिए इंसान जो है वो गलती का पुतला है ना, to err is human being, इंसान राफेल को बताया कि ईद की जो ब्यूटी है वो उसके ऊपर इतना ज्यादा इफेक्ट करती है कि that what she wills to do or say seems wise is कि वो जो कहना चाह रही होती है या वो जो करना चाह रही होती है या वो जो करती है या जो वो चाहती है वो जो है उसके लिए एडम के लिए एडम को वाइजेस्ट वर्चुअस डिस्क्रीटेस्ट और बेस्ट नजर आता है। ऑल हायर नॉलेज इन हर प्रेजेंस फॉल, और ये तमाम हायर नॉलेज जो है उसके अंदर जो प्रेजेंस था वो फॉल्स एंड डिग्रेडेड, उसकी वजह से उनकी उनका फॉल हुआ और डिग्रेड हुआ। वो एक यहाँ पे जो है वो एक बड़ा वो मशहूर मकोला है कि एक माँ जो है वो 20-25 साल लगा के एक मर्द को समझाती है और एक बीवी जो है वो 2 दिन लगा के एक मर्द को समझा देती है। तो वो इसीलिए कहते हैं ना कि वो जी लड़का जो है वो पता नहीं मतलब बीवी की क्या ज्यादा मानता है, दैट इज सम सॉर्ट ऑफ रिलेशन। सो यहाँ पे वो देखें एडम और ईव का रिलेशनशिप वो किस तरह से बताया जा रहा है। Even though Raphael warns Adam that his attitude towards Eve is improper and that Saturn could use it to tempt him. अब यहाँ पे क्या बताया? Raphael ने warn किया था Adam को that करता है वो कि attitude towards Eve is improper, कि तुम्हारा attitude जो है ना Eve की तरफ वो improper है, and that Saturn could use it to tempt him. और शैतान जो है वो इसी जो improper attitude की वजह से उसे टेम्प्ट कर सकता है, उसको धोखा देता दे सकता है। एडम ईट्स द फ्रूट ऑफ ट्री ऑफ नॉलेज, प्रिसाइजली एडम जो है फ्रूट ऑफ ट्री ऑफ नॉलेज जो है उसको प्रिसाइजली खा लेता है, एंड ही कैन नॉट बेयर टू बी विदाउट ईव, क्योंकि वो ईव के बगैर नहीं रह सकता। एज अ नियर परफेक्ट ह्यूमन एडम इज, अब यहाँ पे एक और चीज इंसान की बताई जा रही है। इंसान जो है वो कहते हैं ना कि इंसान हमें जो है हमारे अहलो आयाल से आजमाया जाएगा, तो ये बीवी बच्चे औलाद ये सब इसकी खातिर ही इंसान जो है वो हराम तक कमाता है। ठीक है, और ये जो पढ़े लिखे लोग होते हैं जो गवर्नमेंट जॉब्स करते हैं वो देखिए वो छोटी छोटी कितनी ऑफिस की चीज़ें घर उठा के ले आते हैं। लाइक पेन भी जो है ना एक ऑफिस का वो हराम है, क्योंकि वो पेन जो है गवर्नमेंट इसके लिए देती है, वो आपके घर के लिए नहीं है, आपके बच्चों के लिए नहीं है। वो जो डायरीज ऑफिस में प्रोवाइड की जाती हैं गवर्नमेंट ऑफिसर्स को, वो जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं अपने बच्चों के लिए उठा देते हैं, तो वो क्या है वो सब हराम है। और इंसान जो है अब यहाँ पे भी एक और इंसान ही की फितरत दिखाई जा रही है कि वो अपनी बीवी और अपने बच्चों के लिए किसी हद तक भी चला जाता है और वो अल्लाह ताला की नाफरमानी भी कर देता है। एज अ नियर परफेक्ट ह्यूमन एडम इज रूल्ड बाय रीजन, क्योंकि वो नियरली परफेक्ट ह्यूमन थे तो एडम जो है वो बाय रीजन जो है वो रूल करते थे। ही इमीडिएटली अंडरस्टैंड्स इवन सिन इन ईटिंग द एप्पल
उनको फौरन उन्होंने जान लिया कि ईव से जो है गलती हो गई है कि उसने एप्पल खा लिया, बट ही विलफुली इग्नोर्स हिज रीजन एंड ईट्स. और फिर भी उन्होंने अपनी ही रीजन को, हालांकि वो बहुत ज्यादा अकल और दानिश वाले इंसान थे, लेकिन उन्होंने अपनी ही रीजन को इग्नोर कर दिया और उन्होंने भी वो एप्पल खा लिया बिकॉज ऑफ हिज लव एंड डिजायर फॉर हर. एडम्स अक्सरियस एटीट्यूड टुवर्ड ईव व्हिच पर्वर्स द हायरार्की ऑफ अर्थ एंड पैराडाइज, यही वो एडम्स का एटीट्यूड था टुवर्ड्स ईव जिसकी वजह से जो है हायरार्की ऑफ अर्थ और पैराडाइज एकदम से पर्वर्ट हो गई और लीड्स डायरेक्टली टू हिज फॉल, जिसकी वजह से एडम का फॉल हुआ. आफ्टर द फॉल एडम इज प्रे टू सेल्फ डाउट टू एंगर एंड सल्लननेस, ठीक है सलीनेस सॉरी. आफ्टर द फॉल एडम जो है उनको सेल्फ डाउट का वो शिकार हो गए, एंगर का शिकार हो गए और सलननेस का, एंड टू सेल्फ पिटी, ठीक है. फिर इंसान जो है उसको जब इंसान का डाउनफॉल होता है उसके अंदर सेल्फ पिटी भी आ जाती है. Ironically, Eve's love for him starts Adam on the path to Adam on the path back to righteousness. Ironically, देखा जाए तो Eve का जो Eve loves for him starts Adam on the path back to righteousness. कि Eve से मोहब्बत जो है उनके लिए वो start हुई on the path back to, जब वो righteousness की तरफ दोबारा आ गए, यानी कि वो आगे सही इंसाफ की तरफ आए या उन्होंने सही कदम उठाया या उन्होंने अपनी गलती का इर्तकाब कर लिया. एडम आफ्टर द फॉल विल नेवर अगेन बी टोल्ड बी द ओल्ड एडम. आफ्टर फॉल वो वाले एडम नहीं रहते, हजरत आदम वैसे नहीं रहते, बट ही डज रिकवर हिज रीजन. लेकिन उन्होंने अपनी रीजन जरूर रिकवर कर ली थी. ही डेवलप्स अ न्यू अंडरस्टैंडिंग ऑफ एंड लव फॉर ईव. उन्होंने लव अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलेशन, यहाँ पे कर लिया बेटा, यहाँ पर रिलेशन एक वर्ड मिसिंग है. He develops a new understanding of relation and love for Eve, and he sees the good that God will produce from him and Eve's sinful action. और Eve का जो sinful action था, वो जो है उन्होंने देख लिया कि God will produce from his and Eve's sinful action. उन्होंने वो जो goodness थी खुदा की वो देख ली. Adam goes from being the perfect human to become a good human. और यहाँ से एडम जो कि कभी परफेक्ट ह्यूमन थे वो अब एक गुड ह्यूमन बन गए. ठीक है, ये आपका आज का एक टॉपिक कंप्लीट हो गया.